हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं आरबीएनएल जूनियर असिस्टेंट के बारे में। जैसा कि आप सभी ने नवंबर 2021 के अंदर जूनियर असिस्टेंट का एग्जाम दिया था और उसके बाद में काफी बेसब्री से इसके रिजल्ट का वेट है आप सभी को। लेकिन इसका जो रिजल्ट है, जैसा कि मैंने पहले भी इंफॉर्मेशन दी थी आपको कि 15 फरवरी 2022 के बाद में ही इसका रिजल्ट है वो जारी किया जाएगा। अब सभी के मन में जो सवाल आता है वो पहला सवाल आता है कि आखिर कट ऑफ क्या रहेगी। क्योंकि दोस्तों देखिएगा, किसी को भी ये नहीं पता कि मेरे इतने नंबर बन सकते हैं। 200 मार्क्स का आपका एग्जाम हुआ था और उसमें एनालिसिस करना मुश्किल हो चुका है, क्योंकि इसकी ना तो कोई आंसर की अवेलेबल करवाई गई। यदि आंसर की अवेलेबल करवाई जाती तो सभी को मालूम हो जाता कि मेरे इतने नंबर है और मैं टाइपिंग शुरू कर सकता हूं। लेकिन सबसे बड़ी समस्या यहीं पर यह आती है कि कट ऑफ को लेकर कि मेरे कितने नंबर बन सकते हैं, यह एनालिसिस करना काफी मुश्किल काम है। लेकिन फिर भी हम कट ऑफ को लेकर कुछ आप यहां पर हम एनालिसिस करेंगे और आपके जो पॉइंट्स है उनके एक एक डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। दूसरी बात आती है कि मैं टाइपिंग मैंने अभी तक शुरू नहीं की है, क्या मैं टाइपिंग शुरू करूं या नहीं करूं। तीसरी बात आती है कि रिजल्ट के बाद में टाइपिंग के लिए समय मिलेगा या नहीं मिलेगा, यदि मिलेगा तो कितने दिन का समय मिलेगा। तो दोस्तों सभी सवालों को लेकर आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखना। वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर होगा, लेकिन एक एक पॉइंट पर हम चर्चा करेंगे और उम्मीद है ये वीडियो देखने के बाद में ना तो कोई आपका डाउट रहेगा और ना ही बिल्कुल आप डिमोटिव होने वाले हैं। चलिएगा दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से यह रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को जरूर दबा लीजिएगा। और इसी प्रकार से जो भी न्यूज आती है, भर्तियों से संबंधित नए अपडेट्स आते हैं तो जुड़े रहेगा। चलिए दोस्तों, यहां पर हम सबसे पहले जो आपका पॉइंट आता है कट ऑफ को लेकर उसको क्लियर कर लेते हैं। दोस्तों देखिएगा, सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं, कट ऑफ है इसका एनालिसिस करना काफी मुश्किल काम है। इसलिए मुश्किल है कि आपका जो सीबीटी हुआ था यानी कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जाम हुआ था, इसके आपकी ना तो कोई आंसर की जारी हुई। यदि आंसर की जारी होती तो लगभग आप सभी को पता, अपना जो स्कोर है वो सभी को मालूम रहता। लेकिन अब आप अपना एनालिसिस किस आधार पर कर सकते हैं वो उस समय होता जिस समय आपने एग्जाम दिया था। बाकी आप YouTube के ऊपर जो भी वीडियोस देख रहे हैं जिनमें कट ऑफ बता रहे हैं कि 120 प्लस रहेगी, 110 प्लस रहेगी, 130 प्लस भी बता रहे हैं कुछ तो, और 140 प्लस भी बता रहे हैं। दोस्तों देखिएगा, इतनी भी कम कट ऑफ नहीं रहेगी कि कंपटीशन बिल्कुल नहीं था, और इतनी ज्यादा कट ऑफ भी नहीं रहेगी कि किसी को हवा भी ना लगे। क्योंकि दोस्तों जो पेपर आपका हुआ था वो मॉडरेट लेवल का एग्जाम था, और जाहिर सी बात है दोस्तों देखिएगा, कट ऑफ के अपना एनालिसिस करना इसलिए मुश्किल हो गया क्योंकि एग्जाम को काफी दिन हो चुके और एग्जाम हॉल से निकलते हुए सभी की स्थिति यही रहती है कि मेरे उसमें जीके के कितने परसेंट सही हो सकते हैं, क्योंकि याद कुछ नहीं रहता है। हालांकि आप इस आधार पर एनालिसिस कर सकते हैं कि जैसे मेरी मैथ्स है तो मैथ्स में मेरे 20 में से यदि 18 नंबर आ जाएंगे, मान लीजिएगा एग्जाम्पल के तौर पर मैथ्स मेरी अच्छी थी तो 20 मैंने सवाल किए हैं, 18 नंबर तो पक्के आ जाएंगे। एक दो सवाल की मैं कह नहीं सकता, लेकिन पूरी गारंटी है कि 18 नंबर मेरे पूरे बन सकते हैं। रीजनिंग मेरी बिल्कुल सही है तो 20 नंबर इसमें भी बन जाएंगे मान लीजिए। और हिंदी में मेरी मुझे कोई दिक्कत नहीं, हिंदी मेरी पूरी अच्छी है, और इंग्लिश मान लीजिए मेरी वीक है, तो आपके ये आपने एक्सपेक्ट कर लिया कि मेरे इतने नंबर तो बन ही जाएंगे। यानी 50 और ये 68 नंबर आपके हो गए। और ज्यादा से ज्यादा यदि वो मतलब ज्यादा से ज्यादा आपका डिडक्शन होगा तो मान लीजिएगा 60 नंबर तो मेरे परफेक्ट है। यानी इस 4 पोर्शन के अंदर मेरे 60 नंबर पक्के हैं। ये आपको खुद को एनालिसिस करना होगा, खुद को एनालिसिस करना होगा अपना, क्योंकि मैं किसी का एनालिसिस नहीं कर सकता। खुद का एनालिसिस करना ही मुश्किल हो गया तो दूसरे का एनालिसिस करना तो काफी टफ काम है। तो आपको ये अपना आपका एनालिसिस करना है कि मेरे इतने नंबर तो बन ही सकते हैं। दूसरी बात, जीके आपका 60 क्वेश्चन था और 120 नंबर का था। आपको पता है कि मेरे ये सवाल है, ये तो आप सभी को पता है, क्योंकि कुछ सवाल आपको जो याद नहीं रहे वो मुझे पूरा पता है कि वो आपके सही नहीं थे या आपने वो सवाल किए नहीं थे।
ये हो सकता है। तो देखिएगा आपके 60 में से 30 सवाल, मान लीजिए आपने एक्सपेक्ट किया मेरे 30 सवाल तो बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। बाकी जैसे कि मैंने 40 सवाल पूरे किए और 10 सवाल है, उनमें थोड़ा सा डाउट है, 5 सही भी हो सकते हैं, 5 गलत भी हो सकते हैं, तो वो तो वहां पर बैलेंस बराबर हो गया। तो यानी 30 सवाल आपने पूरा एक्सपेक्ट किया है कि मेरे 30 सवाल परफेक्ट सही है और उनके 60 नंबर मेरे बन जाएंगे, और 60 नंबर आपने उसमें 4 पोर्शन के अंदर कर लिया, तो टोटल मिला के मेरे 120 नंबर तो बन ही सकते हैं। अब जो कुछ कैंडिडेट अपना एनालिसिस करके जो स्कोर बता रहे हैं, वो अपना खुद का एनालिसिस किया है उन्होंने, और उनको पूरा कॉन्फिडेंस होगा कि मेरे 120 प्लस नंबर आ सकते हैं, तभी वो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं कि सर मेरे इतने नंबर बन सकते हैं, क्या मैं पास हो सकता हूं, क्या मेरा हो जाएगा सिलेक्शन। तभी दोस्तों उनको ये उनका एनालिसिस है, खुद का एनालिसिस। आप खुद का एनालिसिस कीजिए और वो मुझे बताइए मेरे इतने नंबर बन सकते हैं। यहां पर दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे देता हूं कट ऑफ के बारे में। हालांकि ये रियल कट ऑफ नहीं है, लेकिन आपने अभी तक टाइपिंग शुरू नहीं किया है, तो यदि आप इतना स्कोर एक्सपेक्ट कर रहे हैं अपने आप से, तो बिल्कुल आप टाइपिंग शुरू कर सकते हैं। देखिएगा यहां पर मैं जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एमबीसी के बारे में बात कर लेता हूं। ईडब्ल्यूएस और एमबीसी यानी इनके मेल कैंडिडेट की बात करूं तो मेल कैंडिडेट की जो कट ऑफ है वो लगभग समान ही रहती है, 2-2, 3-3 नंबर का गैप रहता है हालांकि। तो लगभग मैं इनके साथ में ही बता रहा हूं। मेल कैंडिडेट की बात कर लेता हूं। देखिएगा मेल कैंडिडेट की बात करूं तो 110 प्लस यदि आप अपना एक्सपेक्ट स्कोर, जो स्कोर है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो आप अपनी टाइपिंग है वो शुरू कर दीजिएगा। आपके पास जो रिजल्ट आने तक का जो समय बचा है, इस समय आपको क्या करना है, थोड़ा कम समय देना है। हालांकि आपका यदि हो जाएगा 110 प्लस में, तो बिल्कुल आपको उस समय 25 से 30 दिन का समय मिलेगा रिजल्ट आने के बाद में, तो आप अपने इस टाइपिंग को और ज्यादा समय दे सकते हैं। लेकिन मेरा यही सजेशन है कि आप इस समय यदि आपके 110 प्लस आप स्कोर एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो आप क्या करना कि 4 से 5 घंटे वो टाइपिंग को देना, बाकी अपनी स्टडी को देना। यानी यदि आप इससे कम समय भी देते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं, साथ साथ में स्टडी को जारी रखना। खुदा ना करे 110 प्लस में भी आपका ना हो, लेकिन दोस्तों स्थिति बन जाए तो आपको स्टडी है वो कंटिन्यू रखनी है, ताकि यदि ना भी हो तो आपको कोई दिक्कत ना हो। और टाइपिंग आपकी आगे आने वाली, यदि आपने हाईकोर्ट एलडीसी का भरा है तो आपकी टाइपिंग काम आएगी। हालांकि टाइपिंग हमेशा दोस्तों लाइफ में काम आती है, यही मेरा सजेशन है। तो टाइपिंग आप जरूर जारी रखिए। 110 प्लस यदि आपके नंबर बढ़ रहे हैं, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जो एमबीसी कैटेगरी है, जो मेल कैंडिडेट है, इनको मैं बता देता हूं 110 प्लस वाले। हालांकि कट ऑफ आपकी 105 भी रह सकती है, ये कोई नहीं कह सकता, ना ही मैं कह सकता हूं, ना ही कोई अन्य यूट्यूबर कह सकता है कि कट ऑफ इतनी रहेगी। किसी की भी श्योर कट ऑफ नहीं है, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा आइडिया दे रहा हूं। इसके बाद में दोस्तों आपको बता देता हूं फीमेल कैटेगरी से, जो भी इन कैटेगरी से है, फीमेल कैंडिडेट को बता देता हूं जो भी इस कैटेगरी से है, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एमबीसी कैटेगरी से, यदि इनके 100 प्लस नंबर भी बन रहे हैं, 100 प्लस बन रहे हैं, तो मजे से इनका सीबीटी 1 क्लियर हो जाएगा, फेज 2 में जाने के लायक हो जाएंगे। यानी 100 प्लस यदि आपके एक्सपेक्ट स्कोर आप कर रहे हैं अपने आप से 100 प्लस, तो आप आज से ही टाइपिंग शुरू कर दीजिएगा। और जो मैंने मेल कैंडिडेट को बात बताई वही आप पर लागू होती है, वैसा का वैसा ही आपको करना है। हालांकि फीमेल कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट की ज्यादा कट ऑफ नहीं जाने वाली है, इसी 100 की इर्द गिर्द घूमने वाली है। तो 100 प्लस जिनके भी नंबर बन रहे हैं, 95 भी बन रहे हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपको टाइपिंग तो शुरू कर देनी चाहिए, टाइपिंग आपके काम आएगी। इसके बाद में दोस्तों आपको मैं बता देता हूं, देखिएगा यहां पर एक डाउट तो जरूर आता है कि मैं ओबीसी से हूं और फीमेल हूं, तो मेरे कितने 95 नंबर बन रहे हैं, तो क्या मैं टाइपिंग शुरू करूं? बिल्कुल टाइपिंग शुरू करें, क्योंकि 5-7 नंबर का गैप हो सकता है। लेकिन मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूं, आप टाइपिंग जरूर कीजिएगा। हालांकि आपकी यदि 80-85 नंबर है, तो आप दूसरी एग्जाम की तैयारी जरूर कीजिएगा, यह आपको बता देता हूं। अब देखिएगा SC, ST और आती है TSP एरिया, इनकी कट ऑफ के बारे में चर्चा कर लेते हैं। देखिएगा टीएसपी एरिया के बारे में बाद में बात करेंगे, लेकिन SC, ST के बारे में बात कर लेते हैं। यदि इसके 90 प्लस नंबर बन रहे हैं, 90 प्लस एक्सपेक्ट आप कर रहे हो अपने आप से कि SC और ST मेल कैटेगरी की बात कर लेता हूं, अपने आप से 90 प्लस एक्सपेक्ट कर रहे हो, तो आप अपनी टाइपिंग है वो शुरू कर सकते हैं। और SC की मैं बात करूं तो फीमेल कैंडिडेट की बता देता हूं, फीमेल कैंडिडेट यदि 85 प्लस भी एक्सपेक्ट कर रही है SC के अंदर, तो टाइपिंग शुरू कर दीजिएगा।
बाकी एसटी का वो मेल और फीमेल का ज्यादा गैप नहीं रहता है, हालांकि 90 प्लस में हो जाएगा। तो एससी और एसटी कैटेगरी के बारे में मैंने अच्छे से आपको बता दिया। इसके बाद में आती है कैटेगरी, वो आती है एक तो एक्स सर्विसमैन, और इसी के साथ में जो रहती है वो इन सर्विस वालों के लिए। तो इनका और बता देता हूं, यदि इनके 60 से लेके 80 नंबर बन रहे हैं, 60 से लेके 80 के बीच में इनकी कट ऑफ रहेगी, ज्यादा से ज्यादा 85 तक जा सकती है। बस इसके बीच में यदि इनके नंबर बन सकते हैं तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन हो सकता है। ठीक है।